नमस्ते आप सबको। आज मैं बनाने वाली हूँ दिल्ली का मशहूर एक रेसिपी होती है जो दिल्ली में मिलती है। स्पेशली मैं पटेल नगर साइड में रहती थी दिल्ली में। तो जो पटेल नगर साइड रहता होगा उनने खाया होगा, राम लड्डू मिलता है। वो मेरा मन किया कि मैं बनाऊं और उसको खाऊं, क्योंकि इधर तो मिलता नहीं है। मैंने ऑनलाइन भी देखा पर कहीं नहीं मिल रहा था, जोमेटो स्विगी सब पे ट्राई किया पर मिल नहीं रहा था। तो मैंने सोचा खुद घर पे क्यों ना बनाया जाए। तो मैं दिखाती हूँ मैंने क्या क्या तैयारी की है। तो देखिए मैंने तैयार कर दिया है चने, मूंग दाल और उड़द के दाल का मिक्सचर। इसको 2-3 घंटे पहले मैंने भिगो रखा था। उसको भिगो के फिर मिक्सी में पीसा, पर मिक्सी में पीसने के बाद हमारी मिक्सी हो गई है खराब। चटनी पेंडिंग था तो चटनी लेने गई, चटनी पीसने गई है मम्मी ऊपर रेंट वाले जहाँ रहते हैं वहाँ पे। तो पीस के लाती हैं तो मैं दिखाती हूँ आगे का प्रोसेस। ऊपर राम लड्डू के ऊपर जो गार्लिश करके डालते हैं वो मैंने तैयार कर दिया। मूली को कद्दूकस करके, मूली के पत्तों को छोटा छोटा टुकड़ा करके ये सब डाल के उसको अच्छे से मैंने कद्दू कर दिया। और इसको जाली वाले में इसलिए रखा है क्योंकि मूली के अंदर ऑलरेडी पानी होता है। तो मैंने इसको ऐसे इसलिए रखा ताकि पानी झड़ जाए। आ गई है पीस के चटनी, ये देखिए चटनी पीस के आ गई है। और इस चटनी को मैंने 1 चम्मच इसमें डाल दिया और थोड़ा सा नमक डाल दिया। और ये देखो कैसा हो रहा है, एकदम मक्खन जैसा, एकदम सॉफ्ट। ऐसे ही रखना है। अगर आप लोग भी ट्राई करते तो ऐसे ही ट्राई करना। देखते पहली बार ट्राई कर रही, देखती हूँ कैसा बनता है। कर दिया है गैस, एक कढ़ाई ऑन कर दिया कढ़ाई। अब इसमें जाएगा तेल। पता नहीं आज मेरा राम लड्डू तैयार होगा कि नहीं होगा। पहली बार मिक्सी खराब हो गई। अब आधा तेल बचा है, तेल खत्म हो गया है। मम्मी तेल लेने गई हैं, देखते हैं कब तक तैयार होता है मेरा राम लड्डू। 1 घंटे से मैं प्रिपरेशन में ही लगी हूँ। ये प्रिपरेशन आधा तेल, इसमें कितना पकेगा राम लड्डू, नहीं पकेगा ना। और इसका राम लड्डू क्यों नाम पड़ा है पता नहीं, जबकि इसको राम पकौड़ी बोलना चाहिए। देखो गाइस अभी कढ़ाई गरम नहीं हुआ है। हम गरम करने की कोशिश कर रहे हैं। आज सक्सेसफुल हो पाता है नहीं हो पाता हमारा, देखते हैं। तो मम्मी डालने जा रही हैं। हाँ हाँ, फाइनली डालने जा रही हैं, देखते हैं। ओहो, मीडियम आंच कर दिए हमने। यहाँ पे मम्मी डाल रही हैं और उधर बन रही है हमारी चाय। तो यहाँ पे डल चुका है, हमारे राम लड्डू बन रहे हैं अच्छे से। हमारे राम लड्डू, मैं ये सोच रही हूँ कि मैं ससुराल जाऊंगी तो मेरी मम्मी यहाँ पे मदद कर रही है मेरी, और वहाँ पे खाने का मन होगा तो कैसे करूंगी कुछ ये समझ में नहीं आ रहा है। तो इसको हम टर्न करने जा रहे हैं, देखते हैं कैसा निकल के आता है पहला हमारा राम लड्डू। मुझे इससे पलटा भी नहीं जा रहा है। वही मैं सोच रही हूँ कि अगर उनने मदद नहीं की मेरी तो क्या हाल होगा मेरा। खा भी नहीं पाऊंगी, मन मार लूंगी यार पीला कलर नहीं आ रहा है, जो हमें पीला चाहिए राम लड्डू में वो कलर क्यों नहीं आ रहा। लग रहा है हमारा कुछ कमी हो गया है। देखते हैं पक के अभी फाइनल निकल के आता है तो देखते हैं। सोच रहे हैं पहले हल्दी डाल के देखते हैं, क्या पता कलर आ जाए। मैं चली गई थी पूजा करने और यहाँ पे मम्मी ने सारे लड्डू तैयार कर दिया। मैं दिखाती हूँ, देखिए तैयार हो गए हमारे सारे राम लड्डू। और एकदम सेम टेक्सचर आया है। ये काला काला पता है किस लिए लग रहा है, क्योंकि मेरे पास सफ़ेद वाला उड़द नहीं था, काला वाला उड़द था, इसलिए ये काला काला लग रहा है। और अभी इसमें पक रहा है ये। तो मैं एक अपने भाई को टेस्ट करवा के दिखाती हूँ और उसका रिएक्शन देखती हूँ। देखो ये मैंने सर्व करके तैयार कर दिया है और मैं जा रही हूँ पापा को टेस्ट करवाने के लिए इसको। फिर उसके बाद मेरे भाई की बारी आएगी। मैं यहाँ पे अब वो टेस्ट करके बताएंगे कैसा बना है। खा के बताइए कैसा बना है। पापा बताएंगे, बताओ कैसा बना था। सही तो बा। सही तबा, सही बा मतलब सही था, सही है, सही है। सही है। दे दिया है अपने भाई को टेस्ट करने के लिए, देखते हैं। इसको उठा के सोया था, कैसा बना है। सही बा। सही बात। ये अब ये चाय चाहिए इनको, इनको इतना अच्छा बना है कि फटाफट खाए जा रहे हैं गपा गप। ये चाय तो मैं चाय भी बना रही हूँ और बाकी लोगों को भी टेस्ट करवाती हूँ कैसा बना है।